बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं एक बहुत अच्छी रेमेडी लेकर आई हूँ। जैसे कि आजकल नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा बच्चों को हो रहा है, मौसम चेंज हो रहा है तो फ्लू और बुखार वगैरह बहुत ज़्यादा हो रहा है बच्चों को। तो दवाई के साथ साथ इस तरह से कहवे वगैरह बनाकर बच्चों को दे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो इसके लिए मैंने ये सौंफ ली है 1 चम्मच। सौंफ के भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। जो भाप वगैरह होती है, मुंह में बच्चों के पानी आना शुरू हो जाता है, नाक से पानी बहना शुरू हो जाता है, इसके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। और एक टुकड़ा ये 1 इंच का तकरीबन मैंने मुलट्ठी का लिया है। मुलट्ठी तो खांसी का वैसे भी तोड़ है, नज़ला ज़ुकाम में, फ्लू में बहुत अच्छी चीज़ है। और इसके साथ जो दालचीनी ली है, दालचीनी भी नज़ले खांसी के लिए बहुत अच्छी है, इससे वेट भी लूज़ होता है। जो शुगर वाले मरीज़ों के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इसके साथ जो मैंने सोया लिया है, ये देखें, ये तकरीबन 1 पिंच के करीब है। ये जो बाबादी होती है, इससे भी बच्चों को नज़ला खांसी हो जाता है और इससे नाक और मुंह से पानी बहना शुरू हो जाता है, जिसके लिए बहुत ही मुफीद है। और ये एक छोटी बड़ी इलायची ली है मैंने, जो छोटा सा पीस है। तो इसके साथ ये सब्ज़ इलायची, इसके भी बेशुमार फ़ायदे हैं। इसके साथ मैंने गुड़ का टुकड़ा लिया है, ये देखें, ये छोटा सा गुड़ का टुकड़ा है, इसके बहुत फ़ायदे हैं। ये कब्ज़ नहीं होने देता। जब बच्चों को कब्ज़ होती है, इसमें भी नज़ले खांसी से बच्चा बहुत तंग होता है, इससे कब्ज़ नहीं होती। तो अगर कब्ज़ ना हो तो इससे नज़ला खांसी में काफ़ी फ़ायदा हो जाता है। और इसके साथ ये मिर्च है, तो काली मिर्च मैंने 2 ली है। अगर आप ज़्यादा लेंगे तो इससे आपका कहवा कड़वाहट की तरफ चला जाएगा, तो इसलिए आपने काली मिर्च ज़्यादा नहीं डालनी, सिर्फ 2 अदद काली मिर्च डालनी है। तो इसके साथ मैंने ये देखें, ये मैंने अमरूद का पत्ता लिया है एक, ये देखें। तो अमरूद वैसे भी खांसी का तोड़ा है, इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। इससे खांसी नज़ले में, इस कहवे में अगर आप अमरूद का पत्ता डालें तो इससे बहुत फ़ायदा होता है। और इसका टेस्ट इतना ज़बरदस्त बन जाता है कहवे में डालने से, तो बच्चे बहुत शौक़ से पीते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद है। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, एंड तक देखिएगा। इसमें एंड में मैं एक और चीज़ डालूँगी। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो चलिए, इसको पहले मैंने ये देखें स्टील का सॉसपैन लिया है, इसमें मैं ये सारी चीज़ें डाल दूँगी। ये गुड़ भी इसमें डाल दूँगी और इसके बाद मैं इसमें 1 गिलास पानी का डाल दूँगी। डालने के बाद इसको आपने कवर करके पकाना है। कभी भी आप कहवा बनाएं तो इसको इस तरह से खुला ना पकाएं। अगर आप इसको इस तरह से पकाएंगे तो इसका जो अफादियत है, इसका फ़ायदा वो सब ज़ाया हो जाता है, क्योंकि जो कहवा हमने बनाना है वो तो भाप बन के उड़ जाता है। तो इसको आप हमेशा इस तरह से कवर करके पकाएं। अगर आप इसको खुला पकाएंगे तो उसको कोई फ़ायदा नहीं कहवा बनाने का। तो इसको मैं मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाऊँगी। जब पानी आधा रह जाएगा तो इसको मैं चूल्हे से उतार लूँगी। अब इसको पकने के लिए तकरीबन मैं 5 मिनट के लिए रख दूँगी मीडियम टू लो फ्लेम पे। ये देखिए कहवा हमारा रेडी हो गया है। ये देखिए, जो इसकी भाप थी, उबलने के बाद सारा पानी इसी में गिरता रहा, बिल्कुल भी भाप बन के नहीं उड़ा। इसमें आधा चम्मच मैं शहद का डालूँगी। ये चम्मच में, ये पत्थर का मग है मेरा, तो चम्मच में इसके अंदर ही रखूँगी, क्योंकि जब आप कोई गर्म चीज़ डालते हैं तो ये टूट जाते हैं। तो इसलिए आप जब भी इसमें गर्म चाय या कहवा डालें तो चम्मच इसके अंदर ही रखें। ये बहुत ही फ़ायदेमंद, बहुत ज़ायकेदार, बहुत मज़े का कहवा बनाया है। नज़ले खांसी में बहुत ही मुफीद है, बच्चे बड़े सभी शौक़ से पीते हैं। और अमरूद के पत्ते से तो इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त बन जाता है। ये देखिए, इसका कलर देखिए कितना प्यारा है, बहुत ही ज़बरदस्त बना है, बहुत जायकेदार है। आप भी बच्चों को दें। जो नज़ले खांसी में बहुत फ़ायदेमंद है। सीने में बच्चों के जो जकड़न सी हो जाती है, गले में बलगम सी हो जाती है, वो बच्चे खांसी करते हैं, थूकते हैं तो निकलती नहीं है, अजीब इरिटेशन से बच्चों को महसूस होती है। तो इसमें ये कहवा बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आप नीम गर्म कहवा इस तरह से 2 चम्मच डाल के बच्चों को, तकरीबन जो 8-10 साल के बच्चे हैं उनको इस तरह से 2 चम्मच डाल के पिला दें। जैसे कि आजकल मेरे बच्चे को बहुत ज़्यादा नज़ला खांसी और बुखार था, तो ये कहवा बनाकर मैं उसको डेली 2 चम्मच पिलाती थी। 2 चम्मच सुबह में, 2 दोपहर में, 2 शाम में। तो इससे इसके जो गले में एक
बलगम से उसको अजीब सा महसूस होता था, तो इससे बहुत फ़ायदा होता था। फ़ौरन कहता था कि मम्मा मेरा गला बिल्कुल साफ़ हो गया, ऐसा लगता है। तो प्लीज़ आप भी इस कहवे को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बच्चों को दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो देखने का। अल्लाह हाफ़िज़।